दोस्तों मैं एक आपको ऐसा चाय बता रहा हूँ जो शरीर में दर्द हो, शरीर सुस्त सा लग रहा हो, काम करने का दिल नहीं कर रहा हो, शरीर थका थका सा लगता हो, तो इसके लिए क्या करना है, 10-12 काली मिर्च लेना है, एक तेज पत्ता लेना है, 4 लौंग लेना है, थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा लेना है, थोड़ा सा दालचीनी लेना है, 2 इलायची लेना है। इन सबको एक खल लेना है, उसमें इन सबको 10 मिनट तक गर्म पानी में बॉयल करना है। उसके बाद क्या करना है, 1 चम्मच चीनी डाल देना है, थोड़ा सा चाय पत्ती डाल देना है और इसको 20 मिनट तक बॉयल करना है। जब ये पानी आधा हो जाए, ये चाय बन के रेडी हो गया। तो मेरी माने दोस्तों, जब भी आपके शरीर में ये सब प्रॉब्लम है तो ये चाय ज़रूर पिएं। अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। जय हिंद, धन्यवाद।